हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मेरी मम्मी ने फ्लिपकार्ट से थोड़ा सामान मंगवाया है, तो हम उसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। और मुझे भी नहीं पता उसमें क्या है, तो मैं पैकेज लेके आती हूँ। गाइस, ये है हमारा जूस मेकर। तो जूस मेकर टेस्ट करने के लिए हम जूस बनाएंगे मौसम्बी का। ये तो थोड़ा मुश्किल हो गया, कोई कच्चा तो बाहर नहीं आ रहा। और मेरी मम्मी बोल रही थी कच्चा बाहर आएगा। छोड़ो, क्या सकता है, तो मौसम्बी डालो जरा। जी कितना अजीब दिख रहा है। मैं शक्कर लेके आ गई। अब हम शक्कर लेते हैं। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।